गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू द ऑनलाइन क्लासेस ऑफ केआर पब्लिक स्कूल। हाउ आर यू? होप यू ऑल आर गुड एंड एंजॉयिंग योर क्लासेस। स्टूडेंट्स, इन दिस क्लास वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर न्यू चैप्टर इन मैथ्स, व्हिच इज चैप्टर नंबर 9, शेप्स एंड पैटर्न्स। ओके स्टूडेंट्स, एवरीथिंग अराउंड यू हैज अ शेप, लाइक ब्लैक बोर्ड। लुक एट दिस, इट इज अ शेप, यू नो, it is a rectangular shape. Okay, yes, I have a duster. Yes, it has a shape also. This is also a shape. Yes, you see many things around you, like this chair, table, you know, all things has a shape. Sab cheezon ki apni ek shape hoti hai. There are some basic shapes that you should know. They are rectangle, square, triangle and circle. So we know how to draw the shapes. Okay, first of all, square. Square has four sides and four corners. Square has four sides and four corners. First of all, we draw line. We draw four lines equal. Okay, square has four lines and four corners, and all four sides are equal. जो square होता है उसकी all four sides 1, 2, 3, 4 all four sides are equal in square. Okay, and four corners 1, 2, 3, 4 Square has four sides and four corners. Okay, then rectangular. Okay, yes, we take four balls and two here. Rectangular has a four sides also, but they look different just because rectangle has two opposite sides are equal. Rectangle hota hai jo uski opposite sides equal hoti hai. Like this, this one and this one are equal, and this are equal. So rectangle has four sides, but opposite sides are equal. And square has four sides, all sides are equal. So this is square and this is rectangle. Okay, yes, I am repeating once again. Square has four sides and four corners. And what is the spelling of square? S-Q-U-A-R-E, square. Okay, square has four sides and four corners, and all sides are equal. Okay, rectangle has also four sides, 1, 2, 3, 4, and four corners also. But opposite sides are equal. Opposite sides are equal. Okay, जो rectangle होता है उसकी opposite sides equal. Is that clear? And what is the spelling of rectangle? R-E-C-T-A-N-G-L-E, rectangle. Now our third shape is triangle. Okay. Yes. First of all, we draw a line like this. Then we draw a dot here. Anyway, triangle has three lines. Triangle has three lines and three corners. 1, 2, and 3. Three lines and three corners. 1, 2, and 3. Triangle has three sides and three corners. So, and what is the spelling of triangle? T-R-I-A-N-G-L-E, triangle. T-R-I-A-N-G-L-E, triangle. Okay, it has three sides and three corners. Okay, now next is circle. Yes, look at this. Circle has no side and no corner.
सर्कल हैज नो साइड एंड नो कॉर्नर. सर्कल की कोई साइड नहीं होती है और कोई कॉर्नर नहीं होता है. इट इज राउंड इन शेप. ओके, सी आर आई सी एल ई सर्कल. इज दैट क्लियर? नाउ वंस अगेन, यस लुक एट दिस स्क्वायर. स्क्वायर हैज फोर साइड एंड फोर कॉर्नर. रेक्टेंगल हैज फोर साइड साइड्स एंड फोर कॉर्नर्स, बट अपोजिट साइड्स आर इक्वल. ओके, ट्राइंगल, ट्राइंगल हैज थ्री साइड्स एंड थ्री कॉर्नर्स. ओके, नेक्स्ट इज सर्कल. सर्कल हैज नो साइड्स एंड नो कॉर्नर्स. नाउ इट्स टाइम टू डू बुक एक्सरसाइज ऑफ दिस चैप्टर. ओके, सो यू ऑल प्लीज ओपन योर बुक पेज नंबर 149, चैप्टर नंबर 9, शेप्स एंड पैटर्न. Now, in this time, we fill our book. Okay, so let's start. Look at the given picture carefully. Okay, ये जो picture है, आपको ये ध्यान से देखनी है और फिर बताना है इसमें कौन सी shape कितनी बार है. Okay, so हम यहाँ पर वो count करके लिखेंगे. Okay, बेटा. Now, okay. Firstly, सबसे पहले हम क्या देखते हैं? Triangle, rectangle. Okay, so first one. टू, बिकॉज देखो रेक्टेंगल है ना, रेक्टेंगल शेप है ना ये. वन टू थ्री, ओके, एंड वेयर इज और हेड रेक्टेंगल? नो. सो व्हाट वी राइट हियर, हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, हाउ मेनी? देखो, नाउ काउंट द गिवन शेप्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स. रेक्टेंगल, फर्स्ट रेक्टेंगल है ना, ये वाली शेप हमें इसमें सर्च करनी है. वेयर इट इज? यस, वन टू और थ्री. Okay, there are three triangle here. So what we write here? Three. We write three here. Is that clear? Now next shape is circle. Okay, find out where is circle? Yes, circles. Count them. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11. There are 11 circle. There are 11 circle. How many circle are here? 11. So what we write here? 11. क्या लिखेंगे हम यहाँ? 11. Okay. 1, 1, 11. Now triangle. Okay. Count them. How many triangles are there? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 7, 8, 9. Okay, 9 triangles are there. So what we write here? 9. Okay, now it's time to find square. Okay, 1, 2. Okay, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 8. How many square are there? 8. So what we write here? What we write? 8. We write 8 here. Some little confusion here. Rectangle. Now count them again. Rectangle. How many rectangles are there? Yes. 1, 2. And 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. So what we write here? 6. हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? 6. Not 3. 3 नहीं है यहाँ पर, 6 है. Okay. So we write 6 here. First of all, हम इसको erase करते हैं. Then write 6. Okay. Now moving to the next page. Okay. The picture below is made up of many shapes. है ना? ये जो यहाँ पर picture दी हुई है, इसमें क्या है? बहुत सारी shapes दी हुई है. है ना? Look at this. Yes. First of all, sun. है ना? Sun is in circle. Okay. And this triangle, squares. है ना? 1, 2, 3 is squares. है ना? Yes. Now this one is also triangle, rectangle, स्क्वायर. देखो ये विंडो में, विंडो
व्हाट इज द शेप? यस, रेक्टेंगल, ट्राइंगल, है ना. लुक एट दिस सर्कल, सर्कल एंड व्हाट इज इन द सर्कल? रेक्टेंगल, अगेन सर्कल, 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 सर्कल. ओके, एंड व्हाट इज इन द सर्कल? यस, ट्राइंगल, सर्कल. और एंड व्हाट इज इन द सर्कल? अगेन सर्कल. यस, टू टाइम. ओके, ट्राइंगल एंड सर्कल. ओके, इज दैट क्लियर? एंड दिस वन इज rectangles. Okay, there are four rectangles. Okay, now look at this. Do you see these shapes in the picture below? Okay, yes, circles, hai na, circles, circle gol hote hai na, circles. Triangles, yes, triangle has three sides and three corners, 1, 2, 3. Okay, square, yes. Rectangles, both sides are, opposite sides are equal. Look at this, 1 and 2. ये सामने, आपने सामने की sides है ना, इसकी sides equal होती हैं. Okay? Now, I have made each letter with shape of the same kind. Can you name the shape in each letter? A. What is the shape? Yes, circle. Very good. Now, this one is rectangle. This one is H किससे लिखा है हमने? Rectangle से लिखा है. और next is Z. ये देखो, there is a small triangle here. Okay. Now this one is triangle. This square. Is that clear? Now next is knowing shapes. Some shapes have sides and corners. जैसे कि मैंने आपको बताया है, जो शेप्स होती हैं उनमें साइड्स भी होते हैं और कॉर्नर्स भी होते हैं. दिस इज ट्राइंगल. व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ ट्राइंगल? टी आर आई ए एन जी एल ई, ट्राइंगल. टी आर आई ए एन जी एल ई, ट्राइंगल, है ना. ट्राइंगल हैज थ्री साइड्स एंड थ्री कॉर्नर्स. ट्राइंगल हैज थ्री साइड्स एंड थ्री corners. Look at this, 1, 2, 3, three corners or sides, 1, 2, 3, three sides. Okay, this is a square. A square has four sides. Look at this, 1, 2, 3, 4, four sides and four corner, 1, 2, 3, 4. Is that clear? Now next is, this is rectangle. Okay, rectangle also has four sides and four corners, but rectangle and square look different because rectangle has four sides, but both sides are not equal. Only opposite sides are equal. Is that clear? Circle. This is a circle. A circle is round. और circle कैसा होता है? Round. और circle में ना तो कोई साइड होती है और ना ही कोई कॉर्नर होता है. अ सर्कल डज नॉट हैव साइड एंड कॉर्नर्स. ओके, नाउ इट्स टाइम टू डू एक्सरसाइज. यस, व्हिच टू ऑब्जेक्ट्स हैव द सेम शेप? सर्कल देम, नेम द शेप. ओके, अब आपको क्या बताना है यहाँ पे, जो भी दो शेप हैं और वो जो दोनों सेम है, है ना, उनका नेम लिखना है. ओके, सो फर्स्ट इज, यस, फर्स्ट, यस, देखो, दिस इज रेक्टेंगल, दिस इज आल्सो रेक्टेंगल एंड ये सर्कल है. तो हम किसको सर्कल करेंगे? इसको, जो दोनों रेक्टेंगल शेप में है. इज दैट क्लियर? सो व्हाट वी राइट हियर? रेक्टेंगल. व्हाट वी राइट हियर? क्या लिखेंगे हम यहाँ पर? रेक्टेंगल. ओके, what is the spelling of rectangle? R E C T A N G L E S, rectangles. क्योंकि दो है ना, one और two, इसलिए हमने यहाँ पे क्या लिखा? Rectangles. Okay. Now look at your second picture. Look at your second picture. Yes. Okay. Look at your second picture. Yes.
सर्कल्स, सर्कल सर्कल एंड बीच में क्या है ओवल शेप है, तो ओवल शेप के बारे में मैम आपको बाद में बताएगी। ओके सर्कल, यस, तो हम किसको सर्कल करेंगे, जो टू शेप्स है ना इसको हम सर्कल करते हैं, और पॉइंट को हम सर्कल करेंगे। यस, व्हाट वी राइट हियर, सर्कल, सी आई आर सी एल ई, सर्कल, सी आई आर सी एल ई, सर्कल, सर्कल्स लिख सकते हैं हम इसको, क्योंकि यहाँ पर हमने क्या किया है, क्या किया, क्योंकि दो है यहाँ पर। ओके नाउ नेक्स्ट इज, यस, लुक एट द पिक्चर, सी, ट्राइंगल सर्कल ट्राइंगल, ओके ट्राइंगल सर्कल ट्राइंगल, सो टू शेप्स कौन कौन सी है उनको सर्कल करेंगे, ट्राइंगल्स, यस, और व्हाट वी राइट हियर, ट्राइंगल, टी आर आई ए एन जी एल ई एस, ट्राइंगल्स। ओके नाउ नेक्स्ट इज, यस, लुक एट दिस स्क्वायर, ओके ना, चेस बोर्ड है ना ये, यस, एंड हैंगी है, तो हम, और वो क्या है, मैच बॉक्स, मैच बॉक्स इज इन रेक्टेंगल शेप एंड दीज टू आर इन स्क्वायर शेप, सो वी सर्कल ऑन इट। ओके एंड व्हाट वी राइट हियर, स्क्वायर्स, एस क्यू यू ए आर ई एस, स्क्वायर्स। ओके नाउ नेक्स्ट इज, जॉइन द डॉट to draw the following shape, draw as many as you can, okay? आपको यहाँ पे क्या करना है, जो shapes दी हुई है ना, आपको ऐसी shape इसमें बनानी है। मैम आपको सबका एक एक बनाकर दिखाती है, फिर उसके बाद आपको अपने आप से बनाना है, okay? So first of all square, match three dots, okay? All sides equal, okay? So we take three dots इन फोर साइड, देखो हमने सब तरफ थ्री डॉट्स लिए ना, वन टू थ्री, वन टू थ्री, वन टू थ्री और वन टू थ्री, है ना, सो ऑल साइड्स आर इक्वल इज कॉल्ड स्क्वायर्स। ओके ट्राइंगल, यस, ओके मैच देम, गुड, है ना, ये हमने क्या बनाया, ट्राइंगल, यू ड्रॉ लाइक दिस। नाउ नेक्स्ट इज रेक्टेंगल, वी काउंट थ्री डॉट्स हेयर एंड फोर डॉट्स हेयर, ओके, एंड देखो मैम ने थ्री डॉट्स ऊपर वाले में फोर डॉट्स लिए, वन टू थ्री फोर, नीचे देखो वन टू थ्री फोर, बोथ साइड्स आर इक्वल एंड लुक एट दिस, अपोजिट साइड्स आर इक्वल, है ना। नाउ नेक्स्ट इज अगेन ट्राइंगल, ओके वी टेक थ्री डॉट्स एंड मैच, वेरी गुड। नाउ नेक्स्ट इज अगेन रेक्टेंगल, we take four dots here and two here, now आप सबको ये ऐसे ही draw करना है, okay? Now moving to the next page, हम अपने next page पे आते हैं, yes, look at the given picture, identify and tick the matching shape, write the number of sides and corners of each shape. ओके आपको क्या करना है, जो यहाँ पर ये शेप दी हुई है ना, उसमें क्या करना है, उसको टिक करना है और उसको बताना है कि उसमें कितने साइड्स और कितने कॉर्नर्स होते हैं। सबसे पहले सैंडविच, सैंडविच इज इन ट्राइंगल शेप, सो वी टिक ऑन ट्राइंगल, एंड हाउ मेनी साइड्स और कॉर्नर्स इन देयर, थ्री साइड्स एंड थ्री कॉर्नर्स, ओके लुक एट दिस, वन टू थ्री, थ्री साइड्स एंड कॉर्नर, वन टू थ्री, थ्री कॉर्नर्स, ओके नाउ नेक्स्ट इज स्क्वायर, सॉरी वॉच, वॉच इज इन स्क्वायर शेप, ओके एंड स्क्वायर हैज फोर साइड्स एंड फोर कॉर्नर्स, फोर साइड्स एंड फोर कॉर्नर्स, ओके नाउ थर्ड वन इज रेक्टेंगल, रेक्टेंगल है ना, एनवलप है ना, एनवलप इज इन रेक्टेंगल, रेक्टेंगल शेप में होता है ना एनवलप, सो हम रेक्टेंगल को टिक करेंगे, और रेक्टेंगल हैज आल्सो फोर साइड्स एंड फोर कॉर्नर्स, ओके नाउ नेक्स्ट इज क्वाइन, है ना, क्वाइन इज इन राउंड शेप, है ना, सो वी टिक ऑन सर्कल, तो हम किसको टिक करेंगे, सर्कल को टिक करेंगे, एंड सर्कल हैज नो साइड्स एंड नो कॉर्नर,
है ना, इसमें कोई साइड्स नहीं होती और कोई कॉर्नर भी नहीं होता है. अगेन रिंग, रिंग इज इन सर्कल, सर्कल भी है ना, सो इसमें भी नो साइड एंड नो कॉर्नर. इसमें साइड, कोई साइड भी नहीं है और कोई कॉर्नर भी नहीं. नोटबुक, यस नोटबुक इज इन रेक्टेंगल शेप, है ना, ट्रायंगल में तो नहीं है ना नोटबुक. यस, सो फोर साइड्स एंड फोर कॉर्नर्स. लुक एट दिस, फोर साइड्स, वन टू थ्री फोर, फोर साइड्स एंड फोर कॉर्नर, वन टू थ्री फोर. ओके, नाउ नाउ लुक एट दिस. ओके, फैक्ट जोन है ना, जैसे कि मैम ने आपको बताया, अ स्क्वायर हैज इट ऑल फोर साइड्स इक्वल, अ रेक्टेंगल हैज इट्स टू अपोजिट साइड्स आर इक्वल. ओके, नाउ टर्न योर मेज फॉर्मिंग शेप्स. ओके, यू कैन कट अ शेप इनटू पीसेस, देन वी पुट देम बैक टू क्रिएट द सेम शेप. अब देखो ये जो ट्राइंगल है, इसको टू उसमें डिवाइड कर दिया है ना, ये अलग अलग हो गया, फिर हमको उसको दोबारा से जोड़ना है. ओके, आई कैन पुट दीज टू ट्राइंगल्स टूगेदर टू फॉर्म डिफरेंट शेप. ओके, और जो टू अलग अलग तरह के ट्राइंगल थे यहाँ पर है ना, उनको जोड़ के हम डिफरेंट शेप्स भी बना सकते हैं. देखो ट्राइंगल्स को हमने जोड़ा, यहाँ पर तो बिग ट्राइंगल बन गया और यहाँ क्या बना, स्क्वायर बन गया, इनको जोड़ दिया है ना. सो लेट्स डू द एक्सरसाइज ऑफ दिस फॉर्मिंग शेप. ओके, सर्कल द टू पीसेस दैट विल ज्वाइन द फॉर्म फ्रॉम ईच शेप. ओके, अ स्क्वायर, स्क्वायर देखो हम किस किस को जोड़ के बना सकते हैं, जैसा कि मैम ने भी आपको बताया, टू ट्राइंगल को जोड़ के हम एक स्क्वायर बना सकते हैं ना. ओके, सो देखो फर्स्ट इज दिस, सो वी टेक ऑन दिस एंड दिस. ओके, हमें स्क्वायर बनाने के लिए ये एक तो ये वाला पार्ट चाहिए और एक ये चाहिए. देखो मैम ने ड्रॉ किया है ना यहाँ पर दिस पार्ट. ओके, और फाइंड दिस पार्ट, सो दिस एंड दिस. ओके, नाउ नेक्स्ट इज सर्कल. अब हमें सर्कल मेक करने के लिए, सर्कल को बनाने के लिए टू कौन कौन से पीसेस चाहिए. लुक एट दिस, यस दिस वन हाफ सर्कल एंड हाफ सर्कल, ये तो सबसे ज्यादा इजी है ना, इसको ज्वाइन करेंगे हम, इसको ज्वाइन करेंगे, मेक सर्कल, हाफ सर्कल मेक अ कंप्लीट सर्कल. अ ट्राइंगल है ना, अब ट्राइंगल बनाना है हमें. ट्राइंगल बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, देखो लुक एट द दिस, दिस वन है ना, इसके ऊपर हम ट्राइंगल बनाकर देखते हैं है ना. यस, कैन वी ड्रॉ ट्राइंगल ऑन इट. यस यस, लाइक दिस. पहले हम ऐसे ड्रॉ करके देख लेते हैं कि वो हम उसे बना पाते हैं या नहीं. देखो बन गया ना, सो हमें दिस टाइप का शेप चाहिए, ये. इससे हमें इजी हो जाता है कि हम फाइंड करने के लिए कि हम ट्राइंगल बना सकते हैं या नहीं. ओके, रेक्टेंगल. नाउ लुक एट द शेप्स. ओके, फर्स्ट फर्स्ट इज ऐसे देखो, रेक्टेंगल के लिए सबसे पहले हमें देखो, इसमें रेक्टेंगल का है नहीं है, ये स्क्वायर है. ये फर्स्ट हम ये वाली शेप ले लेते हैं. यस, फर्स्ट हम ये शेप लेंगे, फिर हम इससे मैच करके देखते हैं कि कौन सी शेप लेंगे हम इसमें, है ना. सर्कल करते हैं हम इसको, अब इसमें हम ड्रॉ करके देखते हैं कि कौन सा वाला पीस चाहिए हमें इसको रेक्टेंगल बनाने के लिए. ओके, हाउ टू मेक रेक्टेंगल ऑन. यस, वी ड्रॉ. ओके, यस आई फाइंड. यस, so we take on circle. To take these two shape to make rectangle. Okay, next is draw and complete the shape. अब हमें क्या करना होगा, इन shapes को complete करना है. जैसे कि half circle है and square है, same इसको print करना होगा आगे भी, है ना. देखो look like this. उसको हम ऐसे complete करेंगे. Okay students, जैसा कि मैम ने आपको बताया शेप्स के बारे में आज की क्लास में. ओके, इन आर टुडे, इन आर नेक्स्ट क्लास वी आर गोइंग टू डू अनदर शेप्स, है ना. जैसे कि मैम ने आपको बताया था शेप्स टू टाइप्स की होती है, नॉर्मल शेप्स एंड सॉलिड शेप्स. ओके,
Okay, students, I hope you all are understood today's class. We will meet in next meeting. Till then, you practice it, how to make shapes. Okay, take care. Bye-bye.